लक्षाधिक टंकार कप सिरप सहित 2 गिरफ। कुचिंडा पुलिस को मिली बड़ सफलता। गतकाली विलंबित राति रे कुचिंडा पुलिस पेट्रोलिंग करुवा समय एक ब्रिजा कार रु 1584 बोतल कप सिरप जबत करने सहित 2 जन को गिरफ कर आज कोर्ट चालान करिछि कुचिंडा पुलिस। कप सिरप अनुमानिक मूल्य प्राय 5 लाख बोली कुचिंडा एसडीपीओ अमिताभ पंडा प्रेसमिट रे जणाइछंती। सूचना मुताबक कुचिंडा वार्ड नंबर 4 गणेशपड़ार एक भड़ा घर में दीर्घ दिन चलता सूचना रही बेले एथिरे अनेक जन संपृक्ति थिबा नहीं पुलिस जानिबाकू पाइथिबा बेले घटनास्थल 2 जन फेरार होइथिबा जଣା पड़िछि। तेबे दशहरा पूर्व कुचिंडा पुलिस को एक बड़ सफलता मिलिथिबा बेले एही रैकेट को खूब शीघ्र धरा जिवो बोली श्री पंडा प्रकाश करछंती। गतकाली आमर एसपी सार निर्देश क्रमे कुचिंडा एसी और तांकर स्टाफ सब इन्स्पेक्टर अमर होता और अन्य स्टाफ मिसिकी आमर गाड़ी जानवाहन जांच करथवा समय अपराह्न समय विश्वस्त सूत्र खबर पाइले कि गोटे ब्रिजा गाड़ी रे कप सिरप चालान होता खबर पाइले। से गाड़ी को से इंटरसेप्ट कलापर से 2 जन व्यक्ति को धरते और गाड़ी पाखापाखि 11 पैकेट गोटे पैकेट पाखापाखि 140 बोतल कप सिरप रही है। पाखापाखि 1584 बोतल आम कप सिरप जबत करछु। मारुति ब्रिजा गोटे कार सीज करछु, 2टा मोबाइल और 2 जन अभियुक्त को गिरफ्त कर सक्षम होइछु। सेमानकर ना हला विकास पात्र और रूपेश प्रधान। एमाने कप सिरप गुड़ाक जगत सिंहपुर एरिया आनीछु बोलिकी माने ये कहते आठू आणिकी आमर एठू हल्ट करी पुणी संबलपुर एरिया रे बिक्री करने से माने योजना करथिले। से सब कप सिरप बोतल को आम जबत करछु। आज अरेस्ट करी एनडीपीएस धारा 21C और 29 एनडीपीएस एक्ट से अरेस्ट करके आज कोर्ट चालान कर 2 जन व्यक्ति संपृक्ति आमको अनुसंधान में जना पड़ी विरुद्ध में आम ये केस धारा करके गिरफ्त कर। कप सिरप एमाने सेठू आणुछन पाखापाखि 100-150 टंका लेखा आउ एठी अधिका दाम रे बिक्री करछन जहाँद्वारा कि आमर ये यंग पिला माने पीकरी तांकर करियर नष्ट करछन आउ समाज पई गोटे क्षतिकारक जिनिस। तार आगे जमलपुरा थाना ये हेला तो ये एटे काना गोटे माने जागा हब तैयारी करछन एनु से माने डिक्लेरेशन हंती किछि सप्लाय व्यवस्था हंती किछि करछन। हां से दिगरे हम अनुसंधान करछु आगु मध्ये जारी रहइबो अनुसंधान। आउ एसपी को निर्देश क्रमे ये सब कप सिरप को संपूर्ण केमती बंद करिवो से दिगरे आमे सब पुलिस वाला यत्नवान अछि। सर बराबर चलीथिला एवं केते वर्ष होला चलीथिला बोले स्वीकार करछन सेटा तदन चलछि एजा संपूर्ण तथ्य मिल पानी आमे आउरी अधिक तदन करमु आउ एथिरे जो 2 जन व्यक्ति एक्सपर्ट अछंती तांको मध्ये खूब शीघ्र धरा जिवो।